हेलो व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल अलशिफा क्लिनिक। व्यूवर्स, आज की हमारी वीडियो है बदलते मौसम और मौसम के बदलने की वजह से होने वाली नज़ला ज़ुकाम बुखार पर। व्यूवर्स, क्या आप मौसम के बदलने की वजह से परेशान हैं और आप ठंडा या गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं? और व्यूवर्स, ठंडा या गर्म पानी इस्तेमाल करने से आपको नज़ला, ज़ुकाम या गले की इन्फेक्शन महसूस होती है, तो व्यूवर्स आप बच सकते हैं नज़ला, ज़ुकाम और गले की इन्फेक्शन से। व्यूवर्स, पहले तो आप बदलते मौसम की वजह से ठंडे पानी से परहेज़ करेंगे, क्योंकि व्यूवर्स मौसम के बदलने की वजह से अगर आप ज़्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल करते हैं तो आपको नज़ला और ज़ुकाम लाज़मी महसूस होगा। व्यूवर्स, आपने सबसे पहले ठंडे पानी से परहेज़ करना है और इसके अलावा आपको सिर्फ़ 2 टैबलेट्स के बारे में बताऊंगा जिसे इस्तेमाल करने से बचा जा सकता है। और व्यूवर्स, आपको जितना मर्ज़ी नज़ला, ज़ुकाम वगैरह होगा, व्यूवर्स इन 2 टैबलेट्स को इस्तेमाल करने से आपका नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। तो व्यूवर्स, चलते हैं मेडिसिन की तरफ। व्यूवर्स, एक टैबलेट है न्यू एंटियाल और दूसरी टैबलेट है एरिनेक फोर्ट। व्यूवर्स, टैबलेट न्यू एंटियाल और टैबलेट एरिनेक फोर्ट, इन्हें इस्तेमाल कैसे करना है? व्यूवर्स, टैबलेट न्यू एंटियाल, इससे आपने एक रोज़ाना, दिन में या रात को 100 दफ़ा इस्तेमाल करना है। और टैबलेट एरिनेक फोर्ट, इसे 1 गोली सुबह और 1 गोली शाम इस्तेमाल करनी है। और व्यूवर्स, लगातार 3 दिन इस्तेमाल करना है तो नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। और व्यूवर्स, हो सके तो साथ में जो शांदा वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे शांदा इस्तेमाल करने से भी आपको काफ़ी अफ़ाका महसूस होगा। तो व्यूवर्स, टैबलेट न्यू एंटियाल और टैबलेट एरिनेक फोर्ट इस्तेमाल करने से आपका नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल 100% ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।